बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम वीडियो देखने वाले खैरियत से होंगे। और आज की मेरी वीडियो बकरियों पर है। और कल ही कुछ नई बकरियाँ लाई हैं मैंने, तकरीबन 7 बकरियाँ और लाई हैं, जिनमें 2 नर हैं और बाकी 5 फीमेल हैं। 2 बड़ी फीमेल हैं और बाकी बच्चे हैं सारे। तो अभी ये जो बकरियां मैंने लाई हैं ये रखने के लिए नहीं लाई हैं, ये वापस सेल करने के लिए लाई हैं। तो अभी इनको मैं तकरीबन 2.5 से 3 माह रखूँगा और वापस सेल कर दूँगा। तो ये बकरियां लाने का कोई प्रोग्राम नहीं था, बस किसी भाई ने बाहर जाना था और उन्हें कुछ पैसों की ज़रूरत थी। तो उन्होंने बोला कि जी आप हमारी ये बकरियां ले लें और जो हमारी पैसों की ज़रूरत है वो हम पूरी हो जाएगी। तो पीछे इन्हें देखने वाला भी कोई नहीं है, तो इसलिए वापस ये बकरियां मैंने ली। तो माशाल्लाह से बकरियां तो सारी अच्छी हैं, प्यारी बकरियां हैं। और इंशाल्लाह 2 बड़ी हैं और बाकी 2.5-3 माह के बच्चे हैं इनके साथ। तो इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। तो मेरा काम जो है वो भेड़ों पर है। मैं आस्ता आस्ता भेड़ें ज़्यादा करूँगा, लेकिन बस किसी की मजबूरी के तहत ये मैंने लेनी चाहिए। तो बाकी इंशाल्लाह इन्हें हम वापस सेल कर देंगे। तो इंशाल्लाह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लाइक और शेयर लाजमी कीजिए। और ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिए।